स्टाइल फूड में आपका स्वागत है। नमस्ते दोस्तों आज मैं इम्यूनिटी बूस्टर अदरक जैम बनाऊंगी जो हमें बदलते मौसम में रोगों से लड़ने की क्षमता देगा। तो आइए इस टेस्टी और हेल्दी जैम को बनाना शुरू करते हैं। देखिएगा, आज हम अदरक का जैम बनाएंगे जो हमारी इम्यूनिटी पावर को बहुत स्ट्रॉन्ग करेगा और जो आजकल मौसम चल रहा है इससे भी हमें रोगों से लड़ने की इससे क्षमता मिलेगी। जो खांसी जुकाम हमारी बॉडी में इस टाइम पे हो जाते हैं, अदरक का बना हुआ ये टेस्टी जैम ले लेंगे, इससे हमारी बॉडी में जो रोग हैं वो बिल्कुल अपने आप ही दूर होते चले जाएंगे। प्रतिरोधक क्षमता जो होती है इससे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। देखिएगा, सबसे पहले हम इस अदरक को इस तरीके से पानी में डाल के और साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि बाद में हमें इस अदरक को धोना नहीं है। बस अभी हम इसका यूज़ करने से पहले इसको धो लेते हैं। इस तरीके से इसकी सारी गंदगी अलग हो जाएगी। इस तरीके से इसको अच्छी तरह खोल के धोएंगे तो ये सब जो इसमें काला काला लगा हुआ है ये सब दूर हो जाएगा। और इसको हम दूसरे बर्तन में डाल लेते हैं। देखिएगा कितनी गंदगी होती है अदरक के अंदर, ये सब निकल गई है। और एक पानी से मैं अदरक को और साफ़ कर लेती हूँ। देखिएगा, अदरक को बिल्कुल मैंने साफ़ करके रख लिया है। तो आइए इसका जैम बनाना शुरू करते हैं। किस तरीके से हमें जैम बनाना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो आइए गैस की तरफ को चलते हैं। देखिएगा, गैस पे मैंने ये छोटा पैन रख लिया है और इसके अंदर मैंने ये नमक भी डाल लिया है। तो नमक हमारा अच्छी तरह गर्म हो गया है। देखिएगा, नमक का कलर भी चेंज हो गया है। तो इसके अंदर सबसे पहले हम ये अदरक डाल लेते हैं और इस अदरक को हमें इस नमक के अंदर भूनना है। इस तरीके से जो हम जैम बनाएंगे तो इसके दो फायदे होंगे। एक तो इस अदरक की जो तासीर है, कुछ लोगों को अदरक सूट नहीं होती है, इस तरीके से थोड़ी जो तासीर है नॉर्मल हो जाएगी और इसका जो एक चरचरापन होता है वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो हम इसे बच्चे भी आराम से एंजॉय करके खाएंगे। इसको चलाते हुए भूनना है हमको। दस मिनट का टाइम लगाया अदरक को भूनने में। और देखिएगा, अदरक भुन के अच्छी तरह तैयार हो गई है। तो गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इससे अदरक को बाहर निकाल लेते हैं। देखिएगा, अदरक हमारी अच्छी तरह भुन के तैयार हो गई है। तो इसके हम छोटे छोटे पीसेस कर लेते हैं। और इसमें जो ये नमक लगा हुआ है, या तो आप इसको पेपर की हेल्प से पूछ लीजिएगा या इसको एक बार पानी से वॉश कर लीजिएगा। जो इसमें एक्स्ट्रा नमक होगा वो निकल जाएगा। इस तरीके से हम इसके पहले पीस करेंगे। अभी एक पानी से मैं इसको वॉश कर लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से हमें ये आगे तैयार करनी है। देखिएगा, अदरक को मैंने धो के तैयार कर लिया है और इधर ये ग्राइंडिंग जार भी ले लिया है। तो इसके अंदर इसको शिफ्ट कर लेते हैं। और इसका जो भुना हुआ पार्ट है ये मैंने बिल्कुल भी अलग नहीं किया है, क्योंकि इसकी जो सौंधी खुशबू है वो भी जैम के अंदर आनी चाहिए। इससे भी जैम का टेस्ट जो होता है वो बढ़ जाता है। और मैं इसके अंदर 1 चम्मच पानी का भी डाल लेती हूँ। और इसका पेस्ट बना के तैयार करती हूँ। देखिएगा, अदरक को मैंने पीस के तैयार कर लिया है और इसका बारीक पेस्ट बना लिया है। तो आइए जैम बनाना शुरू करते हैं। देखिएगा, जैम बनाने के लिए गैस पे मैंने पैन रख लिया है और इसके अंदर सबसे पहले मैं आधी छोटी चम्मच घी डाल लेती हूँ। और इसी के अंदर जो मैंने अदरक का पेस्ट बना के रखा हुआ था ये भी ऐड कर लेती हूँ। गैस का फ्लेम स्लो रखना है और इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। और इसी के साथ मैंने ये देखिएगा, ये मेरी 150 ग्राम अदरक थी, इसके साथ मैं ये 250 ग्राम इसके अंदर ग्रेटेड गुड़ ऐड कर लेती हूँ।
पानी का यूज नहीं करेंगे। गुड़ की जो चाशनी होगी उसी से जैम तैयार होगा। और इसी के साथ मैं इसके अंदर इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए कुछ मसाले ऐड कर लेती हूँ। वो भी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसके अंदर हमें क्या क्या ऐड करना है। सबसे पहले मैं इसके अंदर 1/4 स्पून काला नमक ऐड कर लेती हूँ। इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए 1/4 स्पून इसके अंदर मैं ये चाट मसाला ऐड कर लेती हूँ। 1/4 स्पून इसके अंदर मैं ये भुना पिसा जीरा ऐड कर लेती हूँ। और इन सबको अच्छी तरह पहले मिक्स करती हूँ। इसके अंदर फ्रेंड्स बनाते बनाते बहुत सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है। और इसी के साथ में इसके अंदर 2 पिंच सफ़ेद नमक भी ऐड कर लेती हूँ। नमक अब हम इसके अंदर ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे क्योंकि अदरक को भी हमने नमक के साथ ही भून के तैयार किया हुआ है। और 1 मिनट तक इसको चलाते हुए पकाएंगे। फ्रेंड्स, बच्चों को बड़ों को घर में सर्दी जुकाम का सीज़न चल रहा है, अगर किसी को भी हो जाता है या गले भी ख़राब हो जाते हैं, आधी चम्मच ही लेने से हमारी जो शरीर की इम्यूनिटी पावर है वो भी बढ़ती है। और जो शरीर में ये रोग हो जाते हैं बरसात के मौसम में या बदलते मौसम में, ये सब ठीक हो जाते हैं। तो ये खास इसी के लिए आज मैंने तैयार की है। मेरे घर में तो ये बदलते मौसम में 1 से 2 बार ज़रूर बन जाता है। जिंजर जैम बिल्कुल तैयार है। अभी मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ और ठंडा करने के बाद मैं इसको एयरटाइट कंटेनर में भर के या किसी छोटी बोतल में भर के रखूँगी। इसे फ्रिज में नहीं रखना है, या ऐसे ही बाहर रख के ही यूज़ करना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। देखिएगा, इम्यूनिटी बूस्टर जिंजर जैम बिल्कुल तैयार है। ये आप खुद भी खाइए, अपनी फैमिली को भी खिलाइए और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू।